أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد وعلى محمد. قرآن مجید کے کسی طالب علم کے لیے اگر اس کے اندر طالب علمی کا صحیح ذوق ہے تو بڑا مشکل ہوتا ہے کہ کسی آیت سے سرسری طور پہ گزر جائے، اس لیے کہ یہ کلام ایسا ہے کہ جو قلب کو اور ذہن کو جذب کر لیتا ہے. میں نے بار بار عرض کیا ہے آپ حضرات کے سامنے کہ قرآن مجید زندہ معجزہ ہے. اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ صرف باقی ہے، اس کے معنی یہ ہے کہ اس کی آیتیں سانس لیتی ہوئی زندہ وجودات ہیں. یہ خود زندہ ہیں اور یہ زندگی عطا کرتی ہیں، زندگی بخشتی ہیں، یہ دوا ہے، یہ شفا ہے. قرآن مجید میں ایک سے زائد مقامات پہ قرآن کی توصیف اس عنوان سے کی گئی ہے کہ قرآن شفا ہے. سورہ مبارکہ بنی اسرائیل میں بھی ہے، سورہ اسراء میں کہ وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. قرآن شفا ہے، ایک سے زائد مقام پہ کہا گیا خود قرآن میں، اور قرآن کے علاوہ حدیث شریف نبوی میں، احادیث ائمہ اہل بیت علیہم الصلاۃ والسلام میں اسے شفا کہا گیا. اور یہ شفا جسمانی بھی ہے، شفا روحانی بھی ہے. عمدتاً اصلاً اولاً بنیادی طور پر یہ شفا روح ہے، روح کے امراض کو دور کرتا ہے. جسم اس کا تابع ہے، جسم کے بھی امراض کو دور کرتا ہے. ضمناً اسی طرح بات آ گئی ہے تو عرض کر رہا ہوں کہ معصوم سے روایت ہے، معصوم سے یہ نسخہ پہنچا ہے کہ اگر انسان 7 مرتبہ سورہ الحمد کی تلاوت کرے، 7 مرتبہ اول و آخر صلوات، ظاہر ہے کہ وہ تو جزء لا ینفک ہے، 7 مرتبہ سورہ مبارکہ حمد کی کوئی تلاوت کر کے اور دعا کرے کہ پروردگار میرے اندر جو روحانی بیماریاں ہوں، جو جسمانی بیماریاں ہوں، شرک، کفر، حسد، کینہ، بغض، طیش، غضب، شہوت، جو کچھ ہے اسے دور فرما، ہمارے جسم کے امراض کو بھی دور فرما، یہ معجزہ انسان دیکھے گا کہ اس کے ذہن میں، اس کے ضمیر میں، اس کے نفس میں، اس کی روح میں کس طرح انقلاب برپا ہوگا، صحت کاملہ ملے گی، شفاء روحانی ملے گی. یہ قرآن شفا ہے. شفاء روحانی اور شفاء ذہنی کے معنی یہ ہیں
कि जो अखलाकी बुराइयां हैं वो तो दूर होंगी ही, जो फिक्री उलझने हैं वो भी दूर होंगी। फिक्री उलझने कैसे दूर होंगी? जो प्रॉब्लम्स हैं, जो क्वेश्चंस हैं, जो सवालात हैं, जो बर्निंग इश्यूज हैं, जो फिक्र है इंसानी को फ़लसफियाना एतबार से, हकीमाना एतबार से या नफ्सियाती एतबार से परेशान करते हैं, ये भी दूर होंगे, ये हल होंगे। इन मसाइल के हल करने का एक तकवीनी ज़रिया और निज़ाम यह है कि उसने इम्तिहान का निज़ाम भी रखा है। इम्तिहान, दो तीन रोज़ से ये गुफ्तगू हो रही है कि इम्तिहान का निज़ाम क्यों है, इम्तिहान क्यों वाजिब है, इम्तिहान क्यों लाजिम है। इस पूरे निज़ाम हस्ती में आप देखें, इस निज़ाम हस्ती में इंसान की फितरत में आजमाने और परखने की सिफत मौजूद है। इंसान की फितरत में हर चीज़ को आजमाता है, परखता है, कसौटी पे कसता है। ये फितरत इंसानी आईने मशीयत रब्बानी है। आप अपनी फितरत को क्या समझते हैं? अगर ये फितरत फितरत सलीमा है, अगर ये फितरत बिगड़ नहीं गई है, अगर ये फितरत फितरत अवलिया पर है, फितरत सलीमा है, अगर मस्ख नहीं हो गया है इंसान का दाखिली वजूद, अगर अपनी असली हालत पर बाकी है, तो फितरत इंसानी पर तब मशीयत रब्बानी है। ये मामूली मसला नहीं है। फितरत में अगर यह है कि आजमाया जाए, इसका मतलब मशीयत में यह है कि आजमाया जाए। और मुख्तलिफ उनवान से हज़रत अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब के इरशाद गिरामी की रोशनी में मैंने अर्ज़ किया था कि एक फ़ायदा इम्तिहानात का, यह इम्तिहान इलाही का, इस निज़ाम तकवीनी में जो इम्तिहान रखा गया, उसका एक फ़ायदा यह है कि इंसान के दिल से तकब्बुर निकल जाता है, गुरूर तकब्बुर। दूसरा फ़ायदा यह है कि इंसान का नफ्स बंदगी के लिए आमादा हो जाता है। तीसरा फ़ायदा यह है कि अल्लाह के फ़ज़्ल व करम के दरवाज़े खुल जाते हैं। इसको और मिसालों से और तफसील से देखें। अल्लाह सुबह, दूसरी जो आयत है सूरह मुबारक अनकबूत की, पहली आयत से जुड़ी हुई और पहली आयत की तफसीर करती है और पहली आयत के मज़मून को आगे बढ़ाती है। वलकद फतन्ना अल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम फलयअलमन्ना अल्लाहु अल्लज़ीना सदक़ू वलयअलमन्ना अल्काज़िबीन। क्या लोगों ने ये समझ रखा है, ये गुमान कर रखा है, ये गुमान है लोगों को कि वो इतना कहने पे छोड़ दिए जाएंगे कि हम ईमान ले आए हैं, उन्हें आजमाया नहीं जाएगा, जबकि हमने इनसे पहले के लोगों को भी आजमाया। और पहले के लोगों को आजमाया, ये माजी की दास्तान है और हाल और मुस्तकबिल की दास्तान ये है कि فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا, जो लोग सच बोलने वाले हैं और जो लोग झूठे हैं, इन दोनों को अल्लाह सुबहानहु व तआला ज़रूर परखेगा। जो सच बोलने वाले हैं उन्हें भी परखेगा, जो झूठे हैं उन्हें भी परखेगा। अब ज़रा मुअम्मा हल कीजिए। अल्लाह सुबहानहु व तआला को इल्म है हर चीज़ का, ये तो पहले से मालूम है। जब अल्लाह के औलिया इतना इल्म रखते हैं, पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने किसी दिन अर्ज़ किया था कि मशहूर यही है कि हज़रत अली अलैहिस्सलाम के अलावा किसी ने सलूनी नहीं कहा।
लेकिन मैंने अर्ज़ किया था कि पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी सलूनी कहा, इमाम सादिक अलैहिस्सलाम ने भी सलूनी कहा, और इन चहारदा मासूमीन में से हर एक साहिब मिंबर सलूनी था, चाहे उसने कहा हो या ना कहा हो। चुनांचे वो रिवायत जिसमें है कि पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा मिंबर पे फरमाया कि पूछो मुझसे, पूछो जो चाहो पूछो, मैं तुम्हारी नस्लों से भी वाकिफ हूँ। अल्लाह, एक शख्स खड़ा हुआ और उसने कहा कि मेरे बारे में बताइए, तो आपने फरमाया बैठ जा वरना अगर बता दूंगा तो रुसवा हो जाएगा। किसी को बताया कि फलां चल तेरा बाप फलां नहीं फलां है। दो एक सवालात हैं, वो तफसा आप जानते हैं मेरा मिजाज कि मैं रिवायात को तफसील से अर्ज़ नहीं करता, इशारा कर देता हूँ, जो तालिब माने इल्म हैं वो जाएँ तहकीक करें जस्तजू करें, अलबत्ता हवाला देता हूँ इत्मीनान और जस्तजू के बाद। तो हुजूर ने सलूनी फरमाया और हुजूर ने सवाल करने वालों का जवाब भी दिया। अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम, एक नहीं बल्कि 14 मरतबा अपनी हयात तैयबा में सलूनी सलूनी फरमाया है। आप समझते हैं एक बार फरमाया सिर्फ 14 मरतबा, बाद रिवाज में 7 मरतबा मदीने में और 7 मरतबा कूफे में। लेकिन यहाँ पर एक नुक्ता यह भी है, बाज़ उलमा ने यह लिखा है कि ये जितनी बार भी सलूनी फरमाया है बाद विसाल पैगंबर, हयात पैगंबर में, इसे कहते हैं हिफ्ज़े मरातब, इसे कहते हैं हिफ्ज़े मरातब। हुजूर मौजूद है, मदीना इल्म मौजूद है, अब हुजूर की मौजूदगी में हजरत फरमाएंगे कि मुझसे पूछो, रसूल कहें कि इनसे पूछो वो अलग बात है, वो उनके रहते हुए नहीं कहेंगे कि मुझसे पूछो, ये हिफ्ज़े मरातिब है। लेकिन जब फरमाया पूछो तो फिर जिसने जो पूछा जवाब भी दिया, तफसील से मौजूद हैं ये चीज़ें। एक आध रिवायत लोगों को याद हो गई है और सुन सुन के अब तो किताब तो उठाकर मुतालआ किया नहीं जाता है। किसी ने पढ़ी थी कोई रिवायत 100 बरस पहले, उनसे किसी ने सुनी, उसके बाद उनसे किसी ने सुनी, और उसके बाद उनसे किसी ने सुनी, और वो सुनी हुई रिवायतें दोहराई जा रही। अब अल्फाज में फ़र्क, ताबीरात में फ़र्क, तौजीहात में फ़र्क, निकात में फ़र्क, वो बढ़ता चला जा रहा है। असल मतन से बात कितनी दूर चली गई इसका किसी को एहसास नहीं। इन बहरहाल ये मशहूर है कि आपने एक बार फरमाया सलूनी और किसी ने उठ के पूछा कि मेरे सर के बाल कितने हैं, यही है ना? नहीं, और बहुत से सवाल हुए, सैकड़ों सवाल करने वालों ने सवाल किया है और हर सवाल का हज़रत ने जवाब दिया है। उसमें अहम सवाल भी हैं, मामूली सवाल भी हैं, उसमें फ़िक्री फ़लसफ़ियाना सवालात भी हैं, फ़िक्री सवालात भी हैं, तारीख़ी सवालात भी हैं, अख़लाक़ी सवालात भी हैं, बहुत से सवालात हैं जो हज़रत से किए गए और हज़रत ने उसका जवाब दिया। परवरदिगार जज़ाए खैर अता फरमाए, हमारे दोस्त हैं हज़रत अल्लामा सैयद सादिक शिराज़ी, सैयद सादिक मूसवी शिराज़ी, जिन्होंने नहजुल बलागा का तकमिला शाया फरमाया है, तमाम नहजुल बलागा, उसमें उन्होंने उन तमाम रिवायात को एक जिल्द में जमा कर दिया है। जो सवालात जब हज़रत ने कहा सलूनी सलूनी, उसके बाद जो जवाब वो जवाब दिए। खैर, उसमें इल्मी सवालात भी हैं, साइंसी सवालात भी हैं, फ़लसफियाना सवालात भी हैं, दीनी हैं, अख़लाक़ी हैं, मुआशरती हैं, सब हर तरह के सवालात। मशहूर रिवायत जो आप हजरात सुनते रहते हैं कि मैदान जंग में भी अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम जब शमशीर ज़नी फरमाते थे मैदान जिहाद में, उस वक्त शमशीर ज़नी करते हुए भी आप लिहाज फरमाते थे कि किसकी नस्ल में मोमिन पैदा होने वाला है, और अगर कोई मोमिन पैदा होने वाला होता था तो उसे
रिहा फरमा देते थे। ये इल्म का मवहर, जब ये इल्म औलियाउल्लाह से, नबी से, इमाम से, वली से जाहिर हो रहा है, तो खुद अल्लाह के इल्म का आलम क्या होगा। अल्लाह को इल्म, सालेह का भी इल्म है, तालेह का भी इल्म है, नेकुकार का भी इल्म है, बदकार का भी इल्म है, क़याम क़यामत तक हर चीज़ का इल्म है। ये मखलूक है, कायनात मखलूक है उसकी, वो खालिक है, खालिक को अपनी मखलूकात की सरिश्त का इल्म है, निहाद का इल्म है, तबीयत का इल्म है, कौन क्या करेगा मालूम है। जब कौन क्या करेगा मालूम है, इल्म है, इल्म ज़ाती के तौर पर, तो फिर इस इबारत के क्या मानी है, इस लफ्ज़ के मानी क्या है। فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ, बस अल्लाह ज़रूर मालूम करेगा। किससे मालूम करेगा, क्यों मालूम करेगा, कैसे मालूम करेगा। उलमाए इरफान व कलाम ने यहाँ पर इल्म ज़ाती और इल्म फ़ेली का फ़र्क वाज़ह किया। उस दकीक़ इल्मी और उलझी हुई, निस्बतन उलझी हुई बहस को मैं आज यहाँ पर छेड़ नहीं सकता, न दामन वक्त में गुंजाइश है, न आप हजरात में तहम्मुल है, माफ़ फरमाइएगा ये जुमला कह रहा हूँ, क्योंकि आप उस मैदान के नहीं हैं। इसलिए मैं एक दूसरी जहत से अर्ज़ कर रहा हूँ। अल्लाह सुबहानहु व तआला ने एक निज़ाम रखा है आजमाइश का, इम्तिहान का, क्यों रखा है, और ये ऐलान फरमाया कि मैं ज़रूर मालूम करूँगा। मालूम करने की ताबीर ये कीजिए कि यानी मैं ज़रूर परखूँगा, मैं ज़रूर कसौटी पर कसूँगा। सवाल फिर भी कायम रहेगा कि परखने की ज़रूरत क्या है, कसौटी पे कसने की ज़रूरत आपको क्या है, अल्लाह सुबहानहु व तआला को क्या ज़रूरत है। अब बेशक अल्लाह को कोई ज़रूरत नहीं, अल्लाह सुबहानहु व तआला के यकीन में इजाफा थोड़ी हो जाएगा परखने के बाद। जब अली कहते हैं कि पर्दे हटा दिए जाएं तो मेरे यकीन में इजाफा नहीं होगा, तो उस अली आला, उस अली अज़ीम, उस खालिक अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के इल्म में क्या इजाफा होने वाला है। वाज़े ये अमीरुल मोमिनीन फरमा रहे हैं, अली अब्द खुदा, बंदे खुदा फरमा रहे हैं कि लोग कुशिफल गता नमजदत तो यकीन, अगर पर्दे हटा दिए जाएँ तो मेरे यकीन में कोई इजाफा नहीं होगा, अली के यकीन में इजाफा नहीं होने वाला है। खालिक अली इब्न अबी तालिब, मसला यहाँ पर इन मिसालों से वाज़े होगा। मैंने क्या अर्ज़ किया था अभी शुरू में कि फितरत इंसानी परतवे मशीयत इलाही है। ये बताइए, इंसानों ने जो तमद्दुनी निज़ाम डेवलप किया है, इसमें मुजरिमीन पकड़े जाते हैं, मुलजमीन पकड़े जाते हैं, अदालतों में आते हैं, फिर ट्रायल पर केस चलता है, इसकी क्या ज़रूरत है, इधर के गवाह आ रहे हैं, उधर के गवाह आ रहे हैं। ये केस कोशिश जज की क्या होती है, काजी की कोशिश क्या होती है, काजी की कोशिश ये होती है कि मुजरिम को आखिरी सज़ा सुनाई तब जाए जब मुजरिम खुद अपने जुर्म का एतराफ़ कर ले। जज की कोशिश ये होती है। इसी मरहले में बहुत से वो छूट भी जाते हैं कि जिन्हें गलत तौर पर इल्ज़ाम लगाकर गिरफ्तार कर लिया जाता है बला में। अभी हम देख रहे हैं हिंदुस्तान में बेगुनाह मुसलमानों को गिरफ़्तार कर लिया गया, कहा गया इन्होंने बम ब्लास्ट किया, इन्होंने ये एक्टिविटी की है, उन्होंने वो एक्टिविटी की है, गिरफ़्तार कर लिया गया। न सिर्फ ये कि गिरफ़्तार किया गया बल्कि उनसे जाली बयानात भी मंसूब कर दिए गए, बल्कि बयानात लिए गए, बयानात पे उनके दस्तखत करा लिए गए। अब जब मौका मिला इस शख्स को काजी के सामने, जज के सामने बयान देने का, तो इसने कहा कि ये दस्तखत भी मुझसे ज़बरदस्ती लेने की कोशिश की गई, ये बयान भी गलत है, जाली है, मैंने ये जुर्म नहीं किया। ठीक है, इन बयानात पर भी ज़ाहिर तहकीक होती है, तनकीह होती है, सवालात कायम होते हैं, उसके बाद जज एक नतीजे तक पहुंचता है। ये सब हिस्सा है उस नज़रिया व निज़ाम अदल का जो खुद फितरत इंसानी ने कायम किया है। किस लिए कायम किया है,
ये नजरिया और ये निज़ाम आजमाइश और इम्तिहान और ट्रायल का, ये किस लिए, तजरबे का नज़रिया और निज़ाम किस लिए? ताकि मुजरिम खुद अपने जुर्म का एतराफ कर ले। इस नज़रिए को दूसरे मरहले पे ले आए, आप अदालत और जुर्म की बहस ना करें, इंतज़ाम की बहस करें। कोई इदारा आप चला रहे हैं, वहाँ आपको किसी को मैनेजर रखना है, मैनेजमेंट के कोर्सेज वो पढ़ता है, उसके बाद उसे एक तजरबे का मौका दिया जाता है, या पूछते हैं आप कि आपने तजरबा भी कुछ किया है या नहीं किया है। ये बार बार तजरबे का मसला क्यों दरमियान में आता है? कभी ये होता है कि इंसान या कोई फ़र्द अपने बारे में खुशफहमी के बिना पर ये सोचता है कि मैं इस मनसब के लायक हूँ, मगर वो होता नहीं है। अब इस मासूम को कैसे ये बावर कराया जाए कि तुम इस मनसब के लायक नहीं हो? एक शख्स आया है, वो कह रहा है मैं इस मनसब के लायक हूँ। आप कैसे कह देंगे कि आप इस मनसब के लायक नहीं है? दिल तोड़ देंगे उसका, या आप तहक्कुम से काम लेंगे? आप कहेंगे मैंने कह दिया ना बस, आप इसके लायक नहीं हैं, अगरचे आप सही कह रहे हैं, मगर ये सही बात कहने से पहले भी आप चाहेंगे कि कम से कम उसकी जात पर उसकी अपनी हकीकत मुनकशिफ हो जाए। इसकी मिसाल हमें दुनिया में नहीं मलए आला में मिलती है। अल्लाह सुबहानहु व तआला को आदम की सलाहियत का भी इल्म था, फरिश्तों की भी सलाहियत का इल्म था। खालिक है, फरिश्तों का भी खालिक है, आदम का भी खालिक है। आदम को अपनी खिलाफत के लिए मुंतखब किया था, ऐलान किया था मैं खलीफा बनाने वाला हूँ। फरिश्तों को ये गुमान था कि वो खिलाफत इलाहिया के ज़्यादा मुस्तहिक हैं और आदम से बरतर हैं। अल्लाह बग़ैर किसी आजमाइश के भी कह देता कि फरिश्तों ये गुमान बातिल है, तुम्हारा गलत है, खुशगुमानी में हो, आदम ही मुस्तहिक है और बस। आखिरी बात, फरिश्ते सरबसर तस्लीम हो जाते या नहीं? फरिश्ते थे, फरिश्ते थे। उसके बावजूद परवरदिगार आलम ने एक छोटा सा इम्तिहान रखा, आदम को इल्म दिया और उसके बाद फरिश्तों के सामने सवाल रखा और आदम से कहा, फरिश्तों से कहा कि इन सवालात का जवाब दें। फरिश्ते सवालात का जवाब नहीं दे सके। कुरानी वाकया है, सूरह बकरा में मौजूद है, मुतअद्दिद बार कुरान मजीद ने इस वाकये की तरफ इशारा किया। यहाँ तक के फरिश्तों ने खुद एतराफ़ कर लिया कि परवरदिगार तेरी ज़ात पाक व पाकीज़ा है, मुनज़्ज़ह है, तू जो जानता है वो हम नहीं जानते। और फिर परवरदिगार ने कहा हाँ, हम जो जानते हैं वो तुम नहीं जानते। आदम के इस्तेहकाक को साबित किया, फरिश्तों के आदम इस्तेहकाक को साबित किया, एक आजमाइश के ज़रिए से, इम्तिहान के ज़रिए से, वो भी एक इम्तिहान था। इसके मानी ये है कि निज़ाम तशरीह में या निज़ाम तकवीन में अगर इम्तिहान रखा गया है तो उसके मानी ये नहीं है कि अल्लाह के इल्म में इजाफा होगा, बल्कि उसके मानी ये है कि खुद अफराद बशर या मखलूक़ात जो हैं वो अपनी हकीकत उन पर मुनकशिफ हो जाए कि हम किस चीज़ के अहल हैं, किस चीज़ के लायक हैं, किस चीज़ के मुस्तहिक हैं, किस शय का इस्तेहकाक रखते हैं, किस शय का इस्तेहकाक नहीं रखते। तवज्जो है आपकी। इसलिए कोई भी निज़ाम इलाही में जो हिकमतें हैं वो बेसबब नहीं हैं। कभी हर्फ शिकायत ज़बान पर ना आए अगर आजमाइशें सामने आ जाए, जो आम तौर पर हमारा हाल है, जो आम तौर पर हमारा हाल है कि हम गिला करते हैं और शिकवा करते हैं। नहीं, गिला शिकवा न कीजिए, इन हकायक़ को समझिए। इम्तिहान क्यों रखा गया, आजमाइश क्यों रखी गई, बेपनाह हिकमतें। तो एक एक जिहत की तरफ एक एक दिन इशारा कर पा रहा हूँ, वो भी मुकम्मल तौर पर नहीं। आयतों का सिलसिला इससे आगे बढ़ता है। अब ये जो दो आयतें हैं ये अजीब व गरीब अंदाज की हैं। मन कान यरजू लिका अल्लाह फ़इन्न अजल अल्लाह लआतिन वहुवस्समीउल अलीम।
وَمَنْ جَاهَدَ فَإِنَّمَا يُجَاهِدُ لِنَفْسِهِ إِنَّ اللَّهَ لَغَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ. کیا یہ دونوں آیتوں کا ربط پہلی دونوں آیتوں سے نہیں ہے؟ مجھے اس وقت نام یاد نہیں آ رہا ہے لیکن کسی مغربی مفکر نے اور ادیب نے غالباً کارلائل نے قرآن مجید کے تعلق سے کوئی اچھی رائے نہیں دی ہے، غالباً اسی نے، اور کہا کہ یہ منتشر جملوں کا مجموعہ ہے، ایک جملے کا دوسرے جملے سے کوئی ربط نہیں ہے. قرآن مجید کی فصاحت و بلاغت و اس کے نظم و نظام پر ایک سخت تنقید کی ہے اس نے، اور وہ تنہا نہیں ہے، بہت سے جو غیر مسلم ہیں انہیں قرآن مجید پہ کیا یقین و اعتماد ہے. اور افسوس یہ ہے کہ اب بعض مسلم بھی ایسے پیدا ہو رہے ہیں جو قرآن مجید کی فصاحت پہ، اس کی بلاغت پہ، اس کے معجزہ ہونے پر، اس کی معنویت پہ اعتراضات کر رہے ہیں قرآن مجید کے. مسلمانوں میں سے کچھ لوگ ایسے ابھر رہے ہیں. لیکن یہ یاد رکھیں کہ جس قدر آپ ڈوبیں گے قرآن مجید میں، اس قدر آپ کو معلوم ہوگا کہ ہر لفظ دوسرے لفظ سے مربوط ہے، ہر آیت دوسرے آیت سے مربوط ہے، ہر سورہ اپنے گزشتہ اور آئندہ سوروں سے مربوط ہے. ایک حیرت انگیز نظام ہے اس میں. یہ جو آیت آئی، عظیم و شان آیت، من کان یرجو لقاء اللہ، من کان یرجو لقاء اللہ فإن اجل اللہ لآت. لقائے رب کی بات شروع ہو گئی. وہ جو آرزو رکھتا ہے اللہ سے ملنے کی، اللہ سے ملاقات کی، لقاء اللہ کی جو آرزو رکھتے ہیں، جو امید رکھتے ہیں، لقاء حق کی آرزو، اللہ کی آرزو، اللہ اکبر، اللہ سے ملنے کی آرزو، یہ کیا کسی معمولی بشر میں ہوگی، معمولی انسان میں ہوگی؟ اس کے معنی یہ ہے کہ یہ پورا نظام جو آزمائش اور امتحان کا قائم کیا گیا ہے، یہ سب کے لیے تو ہے لیکن بطور خاص ان اولو العزم مؤمنین کے لیے ہے جن کی ہمتیں بہت بلند ہیں، حوصلے بہت بلند ہیں. ایمان اور بے حوصلگی جمع نہیں ہو سکتی. ایمان کے ساتھ ہمت کی بلندی شرط ہے، ایمان کے ساتھ حوصلے کی بلندی شرط ہے. کم ہمت اور بے حوصلہ شخص اچھا مومن نہیں ہو سکتا. معاف کیجیے گا، نوٹ کر لیجیے گا، لے جا کے آج جا کے اپنی ڈائری میں، اور پھر اپنا جائزہ لیجیے گا. اولو العزمی کتنی ہے آپ میں؟ آپ کے ارادے کتنے مضبوط ہیں؟ آپ کی ہمت کتنی بلند ہے؟ آپ میں حوصلہ کتنا ہے؟ اولو العزمی کتنی ہے؟ جب تک یہ چیزیں نہیں ہوں گی کمال ایمان کے درجوں تک نہیں پہنچ سکتے. خواب است و خیال است و محال است و جنون. ایمان کے معنی ہی یہ ہیں، با ایمان ہونا یعنی اولو العزم ہونا. اور عزم بھی کس کا؟ دنیا تسخیر کر لینے کا عزم نہیں، آخرت تسخیر کر لینے کا عزم نہیں، اللہ کو اپنا لینے کا عزم. اللہ اکبر، اس سے کم کا سودا نہ ہو نظر میں. بس ہم نے کہہ دیا، آپ نے سن لیا، سبحان اللہ کر لیا، اور برا نہ مانیے گا، سبحان اللہ بھی کس مری ہوئی آواز سے کیا ہے. کیوں کیا ہے یہ؟ یہ نہیں کہ میں، اس لیے کہ یہ معانی پوری طرح واضح ہیں نہیں سامنے. یہ تصورات، یہ معانی، یہ نظریات، اللہ کو اپنا لینے کے کیا معنی ہے؟ لقاء اللہ کے معنی کیا ہے؟ لقائے رب کی لذت کیا ہو سکتی ہے؟ یہ بحثیں ہوتی نہیں ہیں نا اب ہمارے درمیان.
होती हैं, ये मसाइल छेड़े जाते हैं, नहीं होते। अब नहीं होते, जब नहीं होते तो ये ज़ौक बेदार कहाँ से होगा। लिका रब, अल्लाह से मिलना है। इसको फौरन न जोड़ दीजिएगा उस बहस से कि जो बहस इल्म कलाम में है कि क़यामत में अल्लाह ताला का चेहरा नज़र आएगा या नहीं, दुनिया में नज़र आएगा या नहीं, नज़र आ सकता है या नहीं, ये सब इल्म कलाम की बहसें अपनी जगह। एक अज़ीम शान नुक्ते की तरफ इशारा किया है मुफस्सिर क़ुरान हज़रत अल्लामा तबातबाई रिज़वानुल्लाह ताला अलैह ने, अल्लामा मोहम्मद हुसैन तबातबाई साहिब तफसीर अलमीज़ान, इसी मकाम पर। इसके बाद की जो आयत है लिकाउल्लाह से बाद की आयत, पहले उसे भी तवज्जो दिला दूँ फिर एक मतलब की तरफ इशारा करूँ। من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم, जो भी अल्लाह से मिलने की आरजू रखता है उसे मालूम होना चाहिए कि अल्लाह की मुकर्रर की हुई मुद्दत पूरी होने वाली है। वो वक्त आएगा, वो साथ आएगी, वो घड़ी आएगी, लिकाउल्लाह का शरफ़ नसीब होगा। जो मुनाजातें हमारी ज़बानों तक आ जाती हैं वो उनका भी सुनने वाला है, जो आरजुएँ हमारे दिल में मचलती हैं वो उनका भी जानने वाला है। इसीलिए लफ्ज़ यहाँ दो आए, वहुव समीउल अलीम, उसके फौरन बाद वमन जाहदा फइन्नमा युजाहिदु लिनफ्सिह, और जिसने भी मुजाहदा किया बस उसने अपने नफ्स के लिए मुजाहदा किया है। إِنَّ اللَّهَ لَغَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ, अल्लाह तमाम आलमीन से गनी है, मुस्तगनी है, मोहताज नहीं है, बेनियाज है, गनी अला इतलाक है। अल्लाह इसका मोहताज नहीं है कि हम उसके लिए मेहनत व मजदूरी करें। हम जो कुछ भी मेहनत व मजदूरी कर रहे हैं अपने लिए कर रहे हैं, जिन आजमाइशों से भी गुजर रहे हैं अपने नफ्स की खातिर। यानी क्या, वमन जाहद फइन्नमा युजाहिदु लिनफ्सिह, ये पहले अर्ज़ कर चुका हूँ किसी दिन यहीं, अभी इस सिलसिले मजालिस में भी, कि जाहदा और इज्तहदा ये सब एक ही रूट वर्ड से निकलने वाले अल्फाज हैं, जीम है दाल, जिहाद इज्तिहाद मुजाहदा। जिहाद की बहस में एक रिवायत मशहूर है, मारूफ है, मुत्तफ़क़ अलैह है, मुत्तफ़क़ा रिवायत है तमाम मसालिक के दरमियान, कि कुछ लोग एक जंग से पलटे, ज़ख्मी थे, खून बह रहा था, हथियार अभी धोए नहीं थे, हथियार थे, जंग से पलटे, थके हुए, ज़ख्म खुर्दा, शहीद कुछ लोग हुए, कुछ लोग शहादत की आरजू दिल में लिए हुए वापस आ गए। पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने से गुज़रे तो पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम लोगों ने जिहाद असगर तो कर लिया, अभी जिहाद अकबर बाकी है। अब जिहाद असगर, जान जाती है, ज़ख्म लगते हैं, पामाल होते हैं लोग, उसको कह रहे हैं जिहाद असगर, तो भी जिहाद अकबर क्या होगा। लोगों ने हुजूर से पूछा कि या रसूल अल्लाह, यह जिहाद असगर है तो जिहाद अकबर किसका नाम है? कहा जिहाद नफ्स, दूसरे से जंग करना आसान है, अपनी नफ्स से जंग करना, दूसरे को ज़ेर कर लेना आसान है, अपने आप को ज़ेर कर लेना, अपनी आरजुओं को, अपनी ख्वाहिशों को, अपनी उमंगों को, अपनी तमन्नाओं को, अपने गैज़ को, अपने गज़ब को, अपने तैश को, अपने हसद को, अपने कीने को, इन सब को कुचलना और फातिह बनना, ये बहुत बड़ा मसला है। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
इस आयत करीमा को इस हदीस शरीफ में जो फरमाया है कि ये जिहाद अकबर जिहाद नफ्स है, और रफा ने बहस की है और कहा है कि ये जिहाद अकबर इसलिए फरमाया हज़रत ने कि सिर्फ दो ही जिहाद का वहाँ जिक्र किया था, जिहाद असगर, और उस असगर के मुकाबले में ये अकबर था। लेकिन जिहाद के तीन मरातब हैं, अगर उस तीसरे मरतबे का जिक्र भी फरमाते हज़रत इसी मकाम पर तो यकीनन इस जिहाद को जिहाद औसत कहते, जिहाद अकबर इससे भी बड़ा जिहाद है। अब और हैरत में इजाफा हुआ। दूसरों से असलहा लेकर जंग करना, जान दे देना मैदान जंग में लड़ते हुए, ये जिहाद असगर। अपने नफ्स से जंग करना, ये जिहाद औसत। तो अब जिहाद अकबर कौन सा है, इससे बड़ा जिहाद कौन सा है? ये जो जिहाद है जो अपने नफ्स से करते हैं आप, इसी का दूसरा नाम तकवा है। कुरान मजीद ने कहा है कि तज़व्वदु फ़इन्न खैरा ज़ादित तकवा, तुम अपने लिए ज़ाद राह फराहम करो, तोशा राह फराहम करो, इसलिए कि बेहतरीन ज़ाद और बेहतरीन तोशा तकवा है। सफ़र में जो ले जाते हैं साथ में ज़ाद राह, वो तकवा है। यानी तकवा ज़ाद राह है, राह किसी मकसद व मंजिल तक पहुंचाती है, और मकसद पर पहुंचने के बाद भी मकसूद कुछ और होता है। तवज्जो है, आप यहाँ से चले मशहद मुकद्दस के लिए, ज़ियारत के लिए तशरीफ़ ले जाएं, करबला के लिए जाएं, नजफ़ के लिए जाएं, तो आप अपने साथ कुछ ज़्यादा राह ले जाएंगे। हम कहें भाई वहाँ मौसम ऐसा है, मसलन गर्मी का मौसम है या सर्दी का मौसम है, मौसम की मुनासिबत से लिबास साथ में रख लीजिए, ग़िज़ा साथ में रख लीजिए, वहाँ चीज़ें महंगी हैं, यहाँ से अपने साथ ले जाइए खाने पीने की चीज़ें। ये सब क्या है, ज़्यादा राह। एक है ज़्यादा राह, एक है राह जो तय करेंगे। मकसद क्या है, करबला। करबला पहुँचने के बाद मकसूद क्या है, हुसैन, ठीक है ना। नजफ गए, राह तय की, मकसद क्या है नजफ, मकसूद क्या है अली। मदीने गए, मकसद क्या है मदीना, मकसूद क्या है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तवज्जो है आपकी। तकवा और नफ्स की तरबियत ये खुद ज़्यादा राह है, तो फिर राह क्या है और मकसद क्या है और मकसूद क्या है, सामने की बात है या नहीं। मकसूद ज़ात हक सुभानहू व तआला है, वो है मकसूद, गौहर मकसूद अल्लाह की ज़ात है। जब तक ये शुऊर बेदार नहीं होगा उस वक्त तक सारे अमाल कैफियत से खाली रहेंगे, लज्जत से खाली रहेंगे। अल्लाह मकसूद है, अल्लाह मकसूद है, और जब अल्लाह मकसूद है, जब उस लज्जत से आशना हो जाएं, बस दो तीन फकरे अर्ज करूंगा काफी। एक सलावत पढ़ दीजिए, कुरान है उसे बुलंदी कर। अगर हम मकसद से आशना हो जाएं, अल्लाह मकसद है, फिर अंदाजा होगा कि मोहम्मद और आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम या तमाम अम्बिया, तमाम औसिया, तमाम औलियाउल्लाह अल्लाह की राह में पेश आने वाले मसाइब को क्यों इस तरह कबूल करते हैं कि जैसे कोई नेमत आता रही हो। किसी और की बात नहीं, आप करबला का तज़किरा बराबर सुनते रहते हैं। कल जनाब खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा का जिक्र हो रहा था, आज हुआ रोज़े शहादत, मैं शहादत कहता हूँ, रोज़े शहादत जनाब खदीजतुल कुबरा। इस्तिलाहन आप वफ़ात और शहादत में फ़र्क करते हैं। जिस रसूल ने फरमाया है कि जो हम मोहम्मद मोहम्मद व आले मोहम्मद की मोहब्बत पर मर जाए वो शहीद मरता है, तो जनाब खदीजतुल कुबरा की वफ़ात क्या वफ़ात है, उसे शहादत नहीं कहेंगे आप, वो भी उन मसाइब के बाद। तीन बरस
शैब अबी तालिब में भूखे प्यासे गुजारना, घास खाकर, पत्ते खाकर पेड़ के, कि जिसमें मुबारक आपका सब्ज़ हो गया था। मैंने कल अर्ज़ किया था कि करबला की 3 दिन की प्यास कितनी शदीद प्यास थी, बीबी खदीजतुल कुबरा कितने दिन प्यासी रही हैं, कितना कितना सा पानी मिला, कितनी ग़िज़ा मिली, क्या मिला। इसके बावजूद वो तमाम ऐश व तनाउम की ज़िंदगी छोड़कर यह इब्तिला की ज़िंदगी कबूल करने के मानी क्या थे, या करबला में आ जाइए। करबला में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कैफियत दुश्मन बयान करते हैं, कहते हैं रोज़ आशूरा सुबह से लेकर और असर आशूर तक हम चेहरे हुसैन को देख रहे थे, जैसे जैसे मुसीबतें बढ़ती जाती थीं हुसैन का चेहरा दमकता जाता था। अल्लाह अकबर, दुश्मन की गवाही है, हुसैन अलैहिस्सलाम का चेहरा दमकता जाता था, चेहरे के नूर में इजाफा होता जाता था, अफसुरदगी नहीं, पशमुर्दगी नहीं, चेहरा पीला नहीं पड़ रहा था, जर्द नहीं हुआ जा रहा था, लहू बह रहा था और चेहरे का नूर बढ़ रहा था। ये थे हुसैन अल्लाह की, क्योंकि मकसूद हुसैन का ज़ाते गिरामी है हक़ सुभानहू व तआला, तवज्जो है। हम आप गिरिया करें, अज़ादारी करें, मगर रूह अज़ा को सामने रखें। रूह अज़ा भी यही है, हक तक पहुंचना, से न भूलें, अल्लाह को न भूलें, लफ्ज़ अल्लाह, ज़ात अल्लाह गौहर मकसूद हुआ है, उस तक पहुंचना है। गिरिया करें, मातम करें, अज़ादारी करें। बराबर ये जुमला कहता रहता हूँ, इन आँखों का काम, ये जो आँखें हमारे चेहरे पे हैं, इन आँखों का काम है आंसू बहाना, ये आंसू बहाएंगी, मगर दिल की आँखों का काम कुछ और है, अक्ल की आँखों का काम कुछ और है। जिस तरह पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम का जुमला है, हुजूर ने नमाज पढ़ी, कहा सल्लु कमा रअयतुमुनी उसल्ली, तुम वैसे नमाज पढ़ो जैसे मुझे देखो नमाज पढ़ते हुए। हज के लिए तशरीफ़ ले गए, कहा खुदू मनासिककुम अन्नी, जैसे मैं हज कर रहा हूँ ऐसे तुम हज करो। इसी तरह मैदान करबला में आने के बाद हुसैन की सदाए हाल ये थी कि देखो जैसे मैं जिहाद कर रहा हूँ ऐसे तुम जिहाद करना सीखो, देखो मैं जैसे अल्लाह की बंदगी कर रहा हूँ ऐसे तुम अल्लाह की बंदगी करना सीखो, देखो जैसे मैं तलवार के साए में नमाज पढ़ रहा हूँ ऐसे तुम नमाज पढ़ना सीखो, देखो जिस तरह मैं अजान दे रहा हूँ तुम अजान देना सीखो, जिस तरह मैं तमाम मुसीबतों को बर्दाश्त करके हक के लिए आगे बढ़ रहा हूँ ऐसे तुम आगे बढ़ना सीखो। ये थी सदाए हाल हज़रत सैयदुल शुहदा अलैहिस्सलाम। परवरदिगार हमें और आपको सबको तौफीक अता फरमाए कि हम अपने मासूमीन की सीरत, इनके फ़ज़ाइल और मसाइब सबसे इबरतें हासिल कर सकें। परवरदिगार हमें हमारे इमाम ज़माना का वफ़ादार बना दे। परवरदिगार इमाम ज़माना को जल्द इज़्ने ज़ुहूर अता फरमा और हमें उनके कदमों में अपनी जानों को निसार करने की तौफीक अता फरमा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा कुन लिवलीका हुज्जत इब्न अल-हसन सलावातुका अलैहि वअला आबाइहि फी हाज़िहिस साआति।